अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। आज मैं बना रही हूँ करेले। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने करेले फ्राई करने के लिए रख दिए हैं। इनको फ्राई कर लेना अच्छी तरह से। पहले मैंने इनको नमक लगा के अच्छी तरह से धो लिए और अब इसको फ्राई कर लूँगी। और साथ ही डाल दूँगी सब्ज़ मिर्चें ताकि ये भी अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। करेले तकरीबन फ्राई हो चुके हैं। अब इनको मैं निकाल लूँगी और अब प्याज इसमें डाल दूँगी। प्याज मैंने तकरीबन चार अदद लिए और इनको हल्का सा ब्राउन करना है, ज़्यादा नहीं करना। ये करेले फ्राई हो चुके हैं। ये मसाले हैं कुटी हुई लाल मिर्च, पिसी हुई लाल मिर्च, हल्दी, नमक और साबुत धनिया। ये टमाटर है, 4 अदद टमाटर मैंने लिए। बस इतनी प्याज फ्राई करनी है। अब मैं इसमें मसाले ऐड कर दूँगी और साथ ही डाल दूँगी टमाटर और इनको अच्छी तरह से भून लेना है। मसाला तकरीबन भुन चुका है और टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। अब इसमें डाल दूँगी सूखी मेथी। अब इसमें डाल दूँगी करेले जो मैंने फ्राई करके रखे हुए और एक हल्की आंच पे इनको दम पे रख दूँगी तकरीबन 5 मिनट के लिए। इसी तरह अच्छी तरह से मिक्स करके आप दम पे रख दूँगी। ये देखें 5 मिनट हो चुके हैं और अच्छी तरह से करेले पक चुके हैं। अब मैं इनको डिश आउट करती हूँ। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।